भाई एंट्री में ले गई, पता नहीं क्या क्या नाम बोल दिया। तो कहाँ बैठते होंगे, क्या कहाँ बैठते होंगे, वो देख ऊपर वो दिख रही है चेयर्स वगैरह। अच्छा हाँ, एक उसके स्टैंड्स के बीच लोग होते हैं। हाँ वो पवेलियन वहीं से आते हैं। ये जो अलग से बन रखा है शीशे का पूरा ग्लास होना है, ये वाला ना, इसमें बैठते हैं वो दिखाते भी है ना जो। यार पंजाब को सपोर्ट करने आना था। हेलो आई एम रॉक्सी, प्लीज डोंट गिव मी फूड। कहीं भी सो जाता हूँ। बहुत तेज नींद आ रही है इसको। डिफ़ॉल्ट सेटिंग होगी इसकी। टी गार्डन बहुत बढ़िया जगह है। आने का रास्ता हमसे पूछ लेना। जिसको भी आना हो आइटिनरी के लिए कमेंट कर देना नीचे और मेरा नंबर मांग लेना। हम सब बता देंगे कहाँ से क्या जाना है, किससे टैक्सी पूछनी है, किससे क्या करना है, हमें सब पता है। Hey guys, we are signing off from Triund. I was about to say कैसे वीडियो बना रहे हैं। Hey guys, signing off. काव्यांश की भी तबीयत ख़राब हो गई है तो थोड़ा जल्दी ही निकल रहे हैं। गाइड अंकल कह रहे हैं आप पहले निकलो, मैं आपको कैच करता हूँ। तो हम ब्रेकफास्ट वगैरह करके फ्रेश होके अपना निकल गए। बाय बाय गाइस, हम आ चुके हैं ट्रैक से और हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए क्योंकि हमारे हाथ ही नहीं है। हम कुछ खाने पीने जाएंगे बस। क्या खाएंगे भाई हम? कांगड़ी दाल, क्या होता है वो? चावल, उसके अंदर 4-5 सोयाबीन की लोकल दाल। अच्छा, छोले भी होते हैं भाई। क्या छोले भी होते हैं? एक मतलब चने। इतना ही टाइम बचा है तो मार्केट एक्सप्लोर कर सकते हैं। पर ये पिछले 3 दिन से मार्केट एक्सप्लोर ये वाला नहीं करेंगे, वही बोल रहा हूँ। चौक से ये आते हैं, ये बहुत रोड होगी भाई, बहुत कोई दूसरी रोड पे चले जाएगा। कल धर्मशाला जाना है, वहाँ स्टेडियम अगर खुला हो तो गर्म पानी आ रहा है के नाम पे, इसके नाम पे, नॉर्मल के नाम पे। कोल्ड कर कोल्ड। एक बार देख नॉर्मल। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। कैफ़े में खाना वाना खाने के बाद अब हम सुबह उठ के जा रहे हैं बक्सू वाटरफॉल। आज हमारा वापसी का भी दिन है। पूरी रात हम सोए नहीं, नींद आ रही है लेकिन कवर करना है क्योंकि फिर धर्मशाला भी हमें घूमना है। सो सकते थे, टाइम था, बट हम हमने सोचा लास्ट दिन है, मज़े कर लेते हैं। अब बक्सू वाटरफॉल जा रहे हैं क्योंकि हमारा ट्रैक धर्मकोट से था तो बक्सू वाटरफॉल, बक्सूनाथ टेम्पल वो रह गया था। तो बक्सूनाथ टेम्पल और बक्सू वाटरफॉल जाके भी कवर करते हैं और वहीं नहाएंगे। कपड़े रखनी है, चेंज करेंगे और दिखाता हूँ आपको। अरे लिखा हुआ है। चलो भाई, उन्होंने जहाँ तक गाड़ी जाती है वहाँ तक तो छोड़ दिया, तो आगे जा रहे हैं। बैंड बजी पड़ी है भाई, नींद नहीं पूरी हुई। कोई बात नहीं यार, नींद तो 2 दिन से पूरी नहीं हो रही। ये दिखाइयो यार, ये क्या बढ़िया लग रहा है, सफ़ेद सफ़ेद कबूतर। आगे वाले ही सफ़ेद है बस। अबे कबूतर की रेस नहीं कराते, सफ़ेद कबूतर जो होते हैं। रेस नहीं, वो कबूतरबाजी। कबूतरबाजी। गल्लू टेम्पल आ गया शायद, यही तो है। गल्लू नहीं, सॉरी, बक्सूनाथ टेम्पल। बहुत जल्दी टेम्पल तो ही आ गया। आवाज़ तो आ रही है झर झर झर। लाल हो रही है भाई आंखें नींद से। अच्छा हाँ, याद आ गया। हाँ, यहाँ पे तो गन्ना फूलता है। हनुमान जी मिल गए भाई। अभी जाते हैं, पहले नहा लें यार। क्या हो गया? चले? इधर से नहीं जाना, इसमें नहीं नहाना। पहले मंदिर जाएंगे। मंदिर थोड़ी है, पहले तो नहाएगा ना फिर जाएगा ना मंदिर। भैया तो ठंडा ठंडा सा लग रहा है। भाई ये तो बहुत स्टीप है एज़ कम्पेयर टू जो हमने धर्मकोट में किया था। ये है ना, वो लंबा है, ये खड़ी है थोड़ी। हाँ अच्छा, ये छोटा है उससे, डिस्टेंस खड़ा कम है लेकिन हाँ खड़ी है, खड़ी चढ़ाई है। लॉक करो।
चलो। लेकिन ये है कि सीढ़ी है भाई, देख लो। हाँ वो पत्थर, वो तो बिल्कुल ही उबड़ खाबड़ था, वहाँ पैर मुड़ने का वो था, यहाँ पे गिरने का ही डाल रखे थे तो यहाँ पे गिरने का ही है। साले। देखो भाई ये लाइन, अरे ये लाइन से है भाई ये देखो, हम सुबह सुबह आए, ये कोई भी नहीं है, पूरा खाली है। तो अगर आपको आना हो, सुबह सुबह आओ भाई, सुबह सुबह। आपने सुना ही होगा भागसू क्योंकि बहुत सुंदर है, बहुत भीड़ रहती है, तो सुबह आओ जल्दी जल्दी, जितना जल्दी हो सके, 6 से 6 बजे कम से कम, तो खाली मिलेगा। एक ये है भागसू वाटरफॉल और एक उसके ऊपर है जहाँ रथ कह रहा है, बट अगर भीड़ नहीं हुई तो वहीं चले जाएंगे, और भीड़ नहीं है मेरे ख्याल से, फिर कोई भी नहीं दिखा, पता नहीं वहाँ कोई बैठा ना हो, बस फोटो देंगी बढ़िया बढ़िया। ट्रिप सक्सेसफुल तो हो गई। वो कहाँ रह गए? मेरे को तो लग रहा है जब तक वो आएंगे, जब तक हम नहा के भी कंप्लीट हो जाएंगे। दिख रहा है आ गया भाई, आ गया, आ गया, खाली है, खाली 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 खाली। जाने दे बाबू अब। बाय। उल्ला है भाई, कोजी हो गया। नहाएगा? चलो चलो। ये गाइस, वही वापस आ ही गए भाई, पानी पीने नहा ले अब। चलो। ओहो हो, बहुत ठंडा है। हाँ, reached Baksu Fall after a lot of attempts. हम ये रहे पीछे, और ये रहा बंदा। लाला खुशी उठ जा। आ गया भाई, मैं तो नहा लिया, ठंड बहुत लग रही है। गॉगल का है। वन ऑफ द बेस्ट पार्ट ऑफ द ट्रिप है सुनी। Wait a minute. Who are you? तेरी queen आवे, दिल दी queen आवे, कर दस मना तेरा मुँह चाहिए। हाँ मजा आ रहा है आपको? ले रहा हूँ, रुक जा। फिट चेक गाइस, फिट चेक, फिट चेक गाइस, फिट चेक। बेचारी अध भीगी हुई। पत्थर का पार कर। अब जा रहे हैं भाई नहा के शिवा कैफ़े, जो कि सिर्फ 150 मीटर ऊपर है। तो हमने सोचा फेमस कैफ़े है काफ़ी, तो लेट्स ट्राई
उसकी चाय कैसी होती है और फूड भी खाएंगे हम। पहले चढ़ ऊपर। भाई बड़ी स्टीप चढ़ाई है। वेयर इज द टेम्पल मीनम्मा? कहाँ है टेम्पल? कहते कि जैकेट ने तो दिल ले लिया मेरा। बागी फिट कहते हैं तो ये वो है छुन्नी वाला। वो लग रही है ठाकुर। ये रहा भाई शिवा कैफे, बट ये कह रहा है बंद है, बट हम देख के आएंगे बंद तो क्या हम हुआ। कैसे जा रहे हैं फिर हम फॉल जा रहे हैं? फॉल का रास्ता कैफे से होके जाता है। अच्छा चलो भैया को उठाएं, खोलो खोलो। हो देखिए यहाँ भी है नहाने का छोटा सा, उसके ऊपर भी है नहाने का, वहाँ भी है। ये असली झरना बह के आ रहा है वो, लेकिन ऊपर भी पाइप ही लगा रखा है। मेड है? ये पूरा मैन मेड है, कैसे पता? बना रखा था, ये पाइप डाल रखी है। जो असली वाला है वो ऊपर है थोड़ा। तो अभी जिसमें नया वो भी नकली था। हाँ अबे नकली नहीं है, मैन मेड है। इसकी ओपनिंग नकली है। ये मतलब उसको डाइवर्ट कर दिया बेसिकली। जैसे ये सारे बनाए हैं तो ये सभी पत्थर लगा के बनाए हुए हैं। अच्छा, डाइवर्ट कर दिया बेसिकली। हाँ खुला हुआ है, बुला लेंगे फिर। आ गया भाई शिवा कैसे, तो टाइम हो गया ना, क्योंकि उन लोगों को तो रोक दिया हमने कि खुला नहीं है, ऑनलाइन चेक करा था, बट यहाँ पे बैठे हैं, नहीं है खुला। खुला है लेकिन वो ओनर वगैरह बैठे हुए हैं। पूछता चाय मिल जाए तो चाय पी लेंगे बस। ओह माय गॉड, शिवा कैसे आ गया भाई। लो बंद है क्या कैसे? अभी बंद है? बंद है कैसे? खुल गया भाई, बुला उनको। ले खुल गया, खुल गया। शिवा कैसे खुल गया भाई, पूरा दिखा देता हूँ आपको। काफ़ी सुंदर बना रखा है खच्चर। अरे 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 अरे, बढ़िया है भाई, मज़ा आ गया। वहाँ बैठते हैं। हो रहा, बुला लिया उनको? हाँ बुला के ले आया। मैं नीचे तक गया, वहाँ है भी नहीं। नीचे तक गया तू? यार वो फोन मिला। भाई अंदर वाली सिटिंग आ गई है अब, कोजी कोजी सिटिंग। भरोसा नहीं कर सकते कभी। जैसा फोटो में तो वैसा नींद सही है। कहीं भी सो जाता हूँ। बहुत तेज नींद आ रही है इसको। डिफ़ॉल्ट सेटिंग होगी इसकी। ऑमलेट तो बढ़िया है भाई, बहुत बढ़िया ऑमलेट है। पानी डाला है ना बहुत सारा। बहुत बढ़िया ऑमलेट है। पूरी गिरी है, ये से घाट गिरी है। पानी उछाला है ना भाई इसमें। हेलो, आई एम रॉक्सी, प्लीज डोंट गिव मी फूड, आई एम ओवरवेट, दे पुट मी ऑन अ डाइट। रॉक्सी खाता था वो। यही है ना रॉक्सी? मोटू रोक्सी सैलेड खाया कर, सैलेड। आ चल रहा है मॉल रोड तक, वहाँ से वापस आ रही हो। वेट भी कम होगा थोड़ा। इसको गाइस सो रहा है अभी ये। अबे स्विमिंग पूल। रॉक्सी भाई को ले जा रहे दिल्ली। भाई रॉक्सी शिवा कैफे पे रहते हैं, तो वहाँ नहीं जा रहे हो। दिल्ली ले जा रहे हैं, दिल्ली। तभी कुछ ने भाई हमसे तेज उतर रहा है ये। इसी को खुशी को तो इस पे बिठा। ओए कहाँ चला गया, चला गया। गिर जाएगा मोटे। देख ले वापस जा रहा है। देख वापस हो गया बस। जैसे ही करते हैं। पोटी कर रहा है। बाय बाय रॉक्सी भाई। आ रहे हो क्या? आजा मोटे,
मोटा सुसु कर रहा है। आजा आजा चल। ओले वो कितना क्रेजी यार। सिम्बा। अबे खड़ा हो जा, बढ़िया फोटो आएगी तेरी। यार क्या कर रहे हो तुम तो उसके वहाँ भी मार। चेकआउट कर लिया अभी होटल से। होटल वालों की कंप्लेंट आ गई। क्या क्या करा कल हमने। वो कहता कि भाई रात में तो खूब हल्ला करा, आपके साइड वाले बता रहे गालियाँ वालियाँ दे रहे बालकनी में जाके। तो फिर कहता है इनमें कि आप में से डस्टबिन में थूका किसने था तब हल्ला करते समय। क्योंकि क्या हुआ था, कोई वॉशरूम में था, मेरे ख्याल से काफी से वॉशरूम में था और हमें लेट हो रहा था और हमें ब्रश करना था और एक ही वॉश बेसिन, वो भी बाथरूम के अंदर। तो मैं तान्या ने मैं नहीं बताता हूँ, मैं इससे बात कर रहा तो मैंने बोला कि किसने करा था पूछना पड़ेगा। तो शुभंकर कह रहा मैं नहीं करा था, हल्के से बोलता। फिर पीछे तान्या कहती मैंने और कृति नहीं करा था यार, सबने करा है। वो आगे भाई हमारी दोनों दिन कंप्लेंट आई है। क्या? आज इस बार पहले जो पिछला स्टे था उसमें भी कंप्लेंट करा दिया था और इस बार भी कंप्लेंट करा। बार बोलता ब्रश करने को कह रहा, सिविक सेंस होती है। पुलिस ट्रेनिंग ग्राउंड। ये एचपीसी है। हम कहाँ पे आ गए हैं? लेट्स सी दिस। भाई अब गार्ड ढूंढना पड़ेगा यहाँ पे। गार्ड यार नो एंट्री लिखा तो है, बट बात कर लेते हैं। प्यारा है भाई ये तो। ओह ये देख जो टीवी में दिखता है। चलो भाई एंट्री में ले गई, पता नहीं क्या क्या नाम बोल दिया। अब जगह पकड़ियो भाई। चले यहीं से। वाओ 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 ओले भाई आराम से ज़्यादा बकचोदी नहीं पहननी। वो बैठे तो हैं लोग, साफ सफाई करने वाले हैं। ये तो कुछ बादल करे चले भाई। मजा आ गया भाई। यहाँ तो बारिश चालू हो गई। भगो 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 भगो। हो लुक वेयर वी आर। पवेलियन तो ये यहाँ से प्लेयर आता है और इसके ऊपर होगा शायद। नहीं यार मेरे हिसाब से वहीं पे होगा। वो थोड़ा सा प्रीमियम बना रखा है उन्होंने। बाकी तो कहीं दिख नहीं रहा। और ये क्या चीज़ है? स्कोर बोर्ड और वो लगाते होंगे इस पे, जो स्क्रीन में लगती है वहीं से। स्क्रीन में सामने लगी हुई एक वो स्क्रीन। स्कोर कार्ड है। एक स्क्रीन सामने लगी है, एक इधर सामने कहाँ पे? सामने लगी है वाइट स्क्रीन। अच्छा वो भी तो स्क्रीन वो तो मेरे ख्याल से कुछ क्या काम होता है वाइट स्क्रीन का? स्क्रीन नहीं होती है नहीं, ऐड आते हैं उस पर। अच्छा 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 अबे वहाँ बैठते होंगे, दिखाता हूँ। क्या वहाँ बैठते होंगे वो देख ऊपर, वो दिख रही है चेयर्स वगैरह ऊपर शीशे वो पे। तो अच्छा बीच में हाँ, बैठते हाँ, हैं हाँ, वो चीज़, वो एक उसके स्टैंड्स के बीच में वो जो है हाँ वो पवेलियन वहीं से आते हैं। सबसे ऊपर भी है। ये देखिए जो अलग से बन रखा है, शीशे का पूरा ग्लास होता है ये वाला ना, इसमें बैठते हैं वो दिखाते भी है ना जो यहाँ बैठते हैं साइड पूरे। यार पंजाब को सपोर्ट करने आना था। विराट कोहली गाइस गिल बॉस सपोर्ट PBKS, अगली बार जीतेंगे मैच। वो थोड़ा चेंज कर लिया ना। तो भाई अब निकल रहे हैं यहाँ से, बहुत तेज बारिश हो रही है और कुछ खाना भी है हमें। और वी हैव टू एक्सप्लोर धर्मशाला मोर, टी गार्डन, वॉर मेमोरियल वगैरह तो जाना है। ये आ यो गाइस हम आ गए हैं टी गार्डन। टी गार्डन बहुत बढ़िया जगह है। आने का रास्ता हमसे पूछ लेना, जिसको भी आना हो आइटिनरी के लिए कमेंट कर देना नीचे और मेरा नंबर मांग लेना भाई। लेकिन सब बारिश में घुमा हमने। हम सब बता देंगे कहाँ से क्या जाना है, किससे टैक्सी पूछनी है, किससे क्या करना है, हमें सब पता है। ये देखो भाई टी गार्डन। ये भी ट्रैक जैसा ही हो गया है। पता नहीं चढ़े जा रहे हैं।
कृति कहाँ जा रहे हैं वैसे ऊपर? टी लॉज भी है। तो हट जा मत आइयो। 3 2 1 अभी इधर इधर आ जाओ 3 भाई शुभांकर, पहले ये आएगी। हाँ पानी होगा थोड़ा इधर। शुभांकर मैं पीछे हो जाओ पीछे। पहले ये दोनों फिर मैं। तू और मैं, फिर अरहत और शुभांकर, या फिर मैं और शुभांकर फिर तू और अरहत। लास्ट में। लड़के आगे आ जाओ लड़के पीछे आ जाओ। कृति कौन? 3 2 1 गो। जा टेनिस को आने। आ जाओ। ओ ओए ओए